उल्टा सीधा ऊपर उठना सीधा लेट पहले तो सीधा पूरा सीधा पकड़। इस पैर में है ना उल्टा लेट उल्टा हाँ ठीक। इनकी L5 की नर्व दबने के कारण कमर का दर्द हिप से होते हुए पिंडलियों में जाता है और अंगुलियों में सूनापन भी रहता है। यहाँ जाकर वो मेरी साइड में करता है। पापा एक वीडियो खींच पापा सांस ले लंबा मोड़ ले लंबा सांस ले छोड़ दे लंबा सांस ले होल्ड कर छोड़ दे कर लेगा यार देख ले लंबा सांस ले होल्ड कर छोड़ दे लंबा सांस ले होल्ड कर छोड़ दे लेट जा उल्टा लेट जा बता कितना ग्राम है ठीक सा लगा कुछ लाएंगे तो ठीक सा होगा थोड़ा घूम कर चल कर देख पूरा अरे कर लिया बड़ी वीडियो ना